सोचो एक ऐसी जगह जहां रात को 300 बार तक बिजली गिरती है और ये चलता है पूरे साल। वेनेजुएला के कैटाटुम्बो रिवर पर एक रेयर नेचुरल फिनोमिनन होता है, इटर्नल लाइटनिंग स्टॉर्म्स। यहाँ साल में 260 नाइट्स तक हर रात 10 घंटे तक लाइटनिंग होती है। साइंटिस्ट्स मानते हैं कि यहाँ की वार्म विंड्स और वेटलैंड्स परफेक्ट एनर्जी बनाते हैं जिससे नॉन-स्टॉप लाइटनिंग पॉसिबल है। ये दिखाता है कि नेचर खुद पावर स्टेशन से भी ज्यादा एनर्जी जनरेट कर सकती है। अर्थ एनर्जी का सबसे बड़ा जनरेटर है। अगर आपको कैटाटुम्बो की रात देखने का चांस मिले, वीडियो बनाओगे वायरल के लिए या टॉर्च ले जाना ही काफी है?